तबाही और बर्बादी की ये खौफनाक तस्वीर वेनेजुएला की है। चंद सेकंड के भीतर 2 बार जलजला आया और चीख पुकार मच गई। देखिए कैसे जान बचाने के लिए 2 लड़कियां भाग रही हैं और पीछे इमारत धराशायी होती नजर आ रही है। वेनेजुएला के मैक्सिको एयरपोर्ट की तस्वीरें भी डरावनी हैं। भूकंप आया तो हड़कंप मच गया। जान बचाने के लिए लोग दौड़ते भागते नजर आए। ये तस्वीरें देखिए, लोग भाग रहे हैं और पीछे मलबे का गर्द और गुबार नजर आ रहा है। तस्वीरें देखिए किस तरह बड़ी बड़ी इमारतें मलबे में तब्दील हो गई। लोगों में खौफ साफ नजर आ रहा है। अपनी आंखों के आगे लोग इमारतों को गिरते हुए देख रहे हैं। भूकंप शाम के वक्त आया जब आमतौर पर बाजारों और अन्य कारोबारी जगहों पर चहल पहल होती है, लेकिन अब वहां सिर्फ खौफ और सन्नाटा पसरा है। जब भूकंप आया तो बहुत से लोग अपने घरों में छुट्टी मना रहे थे। ये छुट्टी 1821 की उस सैन्य जीत की याद में थी जिससे वेनेजुएला को स्पेन से आजादी मिली थी। भूकंप का झटका वेनेजुएला के स्थानीय समय के मुताबिक बुधवार शाम 6:04 पर आया था। बड़ी बात यह है कि 40 सेकंड के अंतराल में भूकंप के 2 तेज झटके आए। पहला झटका 7.2 तीव्रता का था और दूसरा झटका 7.5 तीव्रता का। यूएस जियोलॉजिकल सर्वे ने बताया कि इसका केंद्र वेनेजुएला की राजधानी कराकास से 168 किलोमीटर दूर कैरेबियन तट पर स्थित मोरोन इलाके के पश्चिम में था। यूएस जियोलॉजिकल सर्वे के मुताबिक पहले भूकंप की गहराई 13 किलोमीटर थी, जबकि दूसरे भूकंप की गहराई 10 किलोमीटर थी। इसे वेनेजुएला में सदी का सबसे शक्तिशाली भूकंप बताया जा रहा है। भूकंप के इस दोहरे झटके से जानमाल के व्यापक नुकसान की आशंका जताई जा रही है। तबाही और बर्बादी की जो तस्वीरें आ रही हैं, उसमें साफ दिख रहा है कि एक बड़ा रिहायशी इलाका भूकंप की चपेट में आया है। राजधानी कराकस में भी बड़े पैमाने पर नुकसान की आशंका जताई जा रही है। अब हम जो तस्वीरें ज्यादातर देख रहे हैं, ये जो समंदर का तटीय इलाका है कैरेबियन का, उसे काफी अंदर की तरफ था। अगर ये समंदर का एपिसेंटर या तो एकदम किनारे पर होता या समंदर के बीच होता तो सुनामी थी। लेकिन स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल ये था कि जैसे ही 7 रिक्टर का पहला भूकंप आया, उसके कुछ ही मिनट में दूसरा भूकंप आया था और इसी के चलते जो कैरेबियन में सुनामी की संभावना थी, यूएसजीसी ने अलर्ट जारी किया था। लेकिन अब से 30 मिनट पहले उसको वापस ले लिया गया है। तो सुनामी का खतरा नहीं है, यानी 2 मोर्चों पर अब वेनेजुएला के लिए नहीं होगी। लेकिन ये जो तस्वीर हम देख पा रहे हैं, आप देखिए जो पहला एयरपोर्ट है इसको बंद करना, लगभग 3 ऐसे एयरपोर्ट हैं जो फिलहाल बंद है क्योंकि ऑपरेशन नहीं हो सकता। कैराकस और उसके आसपास ये लगभग 60 से 70 किलोमीटर का पूरा इलाका है जो अब देखिए पूरी की पूरी इमारत अगर ये टिल डाउन हो सकती है तो इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि मुश्किल कितनी ज्यादा होगी। खासकर यूएसजीसी का जो अनुमान है कि हाई डेंसिटी वाले इलाके जहां सबसे ज्यादा प्रभावित हुआ है और जहां हाई वॉल्यूम होता है, हाई डेंसिटी होती है, वहां लोग जो है उसको 1000 से मल्टीप्लाई करते हैं, देखते हुए तीव्रता कितनी है। वेरी स्ट्रॉन्ग कैटेगरी में इसे डाला गया है और इसीलिए ये प्रेडिक्शन दिया गया है कि इसमें मरने वालों की संख्या हजारों हो सकती है। लेकिन चूंकि सुनामी का खतरा नहीं है, इसलिए राहत बचाव कार्य जो है बहुत आसान हो जाएगा। वेनेजुएला के पास उस तरह के संसाधन, उतनी बड़ी आर्मी या उतनी बड़ी सिविल डिफेंस फोर्स नहीं है और इसीलिए संभवतः यह हो सकता है कि थोड़ी देर पहले जब राष्ट्रपति ने वहां इमरजेंसी की घोषणा की है, ऐसे में पूरी संभावना है कि सबसे पहले बिल्कुल ये जो तटीय इलाके हैं, आप देखिए यहां पर कई सारे लोगों ने इसमें वीडियो कैप्चर किया। चूंकि झटका लगभग 7.5 रिक्टर का था तो पूरी टर्बुलेंस समंदर में देखने को मिली, इसीलिए ऊंची लहरें यहां पर उठी थी। एक बार को लोगों को लगा क्या ये सुनामी है, लेकिन ये लहरें इतनी ऊंची नहीं थी कि सुनामी की तरह जो 10 से 12 फीट आकर के ये जो शहर के इलाके हैं इन पर प्रभाव डालें। लेकिन चूंकि आप 60 से 70 किलोमीटर पर आपने उसका असर देखा है, इसलिए ऊंची लहरें उठी और समंदर के किनारे वहां पर कई सारे मछुआरे थे और इन्हीं मछुआरों में वो डर गए। देखिए ये 3 से 4 फीट की ऊंची लहरें हैं, ये उतना नुकसान नहीं करती हैं, लेकिन आसपास के सारे इलाकों जब ये लहरें टकरा रही थी तब इनकी जो ऊंचाई थी वो 4 से 5 फीट तक जाती दिखाई दी है। तटीय इलाकों को समंदर से कोई नुकसान नहीं पहुंचा है, जो नुकसान हुआ है वो उसके भीतर का है। और इसीलिए अगर आप देखेंगे कि वेनेजुएला को अगर पूरे मैप को समझें तो एकदम बीचों बीच का हिस्सा है जहां पर ये अर्थक्वेक को सबसे ज्यादा महसूस किया गया था। इसीलिए किनारे के इलाके सुरक्षित हैं, बीच का इलाका, और वो उस वजह से क्या हुआ कि आसपास जो साउथ अमेरिका के दूसरे देश हैं उन्होंने वो झटके महसूस किए, लेकिन वो कम रिक्टर पर थे। वहां कहीं पर 2.5 रिक्टर या 3 रिक्टर महसूस किया गया। इस इलाके को आप देखेंगे तो पानी से कोई नुकसान नहीं हुआ है, लेकिन भूकंप की तीव्रता का असर ऊंची इमारतों पर हुआ है, वो नीचे गिरे हैं, संख्या ज्यादा। और हो सकता है कि अगले जब मतलब आप एयरपोर्ट के इलाके को देखिए, पूरी इमारत है कि लोग भाग करके जाए कहां। और जब ये मलबा एक बात समझिए कि 7 मिनट के भीतर 2 भूकंप महसूस किए गए हैं। तो अगर लोग निकलने की कोशिश करते, जैसे हम स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल का पालन
कहीं दब जाते हैं, ऐसे में वो तबाही ज्यादा बड़ी हो सकती है।